हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आई होप सभी अच्छे होंगे। निराला यूट्यूब ऑफिशियल चैनल पर आप सब लोगों को स्वागत है। आपको आज इस वीडियो में बताने वाले हैं कि बेल्ट्रॉन का बड़ा अपडेट आया है। बेल्ट्रॉन का बड़ा अपडेट यह आया है कि बेल्ट्रॉन में जो 7 या 8 तारीख को जो एग्ज़ाम हुआ था वो एग्ज़ाम रद्द कर दिया गया है। उसमें बहुत सी इशू आया था, बच्चे लोग को टाइपिंग सबमिट नहीं हुआ था, किसी लोग का मॉक टेस्ट में वो हुआ था। वीडियो में बताने वाले हैं कि जिस स्टूडेंट को 7 और 8 तारीख का एग्ज़ाम था उसका पेपर कैंसिल हो गया है, वो उसको एक बार फिर मौका मिला है। इस मौके को फ़ायदा ज़रूर उठाएं। आप लोग मॉक टेस्ट और टाइपिंग पर फिर से मेहनत करना शुरू कर दें कि आपको कभी भी एग्ज़ाम का डेट दे सकता है। चलिए आपको बताते हैं इस वीडियो में। यहाँ पे देखिए आया है सूचना 4/11/2024 को। 4/11/2024 का आया है कि नियम द्वारा पूर्व पत्र के 678/2024 दिनांक 2/2/24 के महापत्र के 20/8/2024 द्वारा जारी सूचना आलोक बिहार स्टेट इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड बेल्ट्रॉन द्वारा आयोजित डाटा एंट्री ऑपरेटर CBT परीक्षा 14/9/2024 से 27/10/2024 तक जारी की गई थी। इस परीक्षा के संदर्भ में बात किया गया है कि क्या है। नहीं देखिए आगे चलते हैं। दिनांक 7/10/2024 को शुभ जैसी डिजिटल सेंटर पटना में तकनीकी खराबी के कारण शिफ्ट का MCQ प्लस टाइपिंग टेस्ट रद्द किए जाने का निर्णय लिया है। वहाँ पे जो सेंटर पर था कुछ टेक्निकल कारण से वहाँ पे गड़बड़ चल रही थी, इसी के कारण वह कैंसिल कर दिया एग्ज़ाम। संभावित सॉफ्टवेयर तकनीकी समस्या के कारण दिनांक 7/10/2024 एवं 8/10/2024 को आयोजित बिहार के सभी परीक्षा केंद्र केवल टाइपिंग टेस्ट को रद्द करने का निर्णय लिया जाता है। इन तिथियों में MCQ परीक्षा मान्य होगी। इसमें भी MCQ की परीक्षा के मान्य होगी और टाइपिंग टेस्ट के रद्द कर दिया गया है। उपरोक्त रद्द परीक्षा के आलोक के ऊपर क्रमांक 1 के सभी अभ्यर्थियों के लिए एवं क्रमांक 2 के संबंध में दिनांक 7/10/2024 एवं 8/10/2024 को MCQ परीक्षा में उपस्थित एवं MCQ परीक्षा पूरी किए जाने वाले अभ्यर्थी के लिए एडमिट कार्ड जारी किए जाने की सूचना निगम वेबसाइट पर प्रकाशित की जाएगी। कह रहा है यहाँ पे कि 7/10/2024 और 8/10/2024 को जो एग्ज़ाम हुआ था उसको रद्द कर दिया गया है। फिर इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा एडमिट कार्ड के लिए कि आपका कब एग्ज़ाम होगा कब नहीं होगा। इसके लिए कहा गया है अभ्यर्थियों का निर्देशक दिया जाता है कि पूर्व परीक्षा से संबंधित एडमिट कार्ड जारी किए जाने की सूचना लिंक हेतु नियमित रूप से निगम में वेबसाइट को देखते रहें। यहाँ पे कह दिया है कि आप लोग सतर्क रहें। आप लोग यहाँ पे कभी भी लिंक आपको दे दिया जाएगा एडमिट कार्ड का। आप एडमिट कार्ड वहाँ पे जाकर डाउनलोड कर कीजिएगा, उसके बाद फिर से एग्ज़ाम दीजिएगा। आप लोग को बहुत अच्छा मौका मिला है, इसके लिए बेस्ट ऑफ लक। इसी तरह से वीडियो पर बने रहने के लिए आपको थैंक यू। नेक्स्ट अपडेट हम आगे वाले वीडियो में आपको बताएंगे। थैंक यू।